नमस्कार दोस्तों। आज फिर से आपका वेलकम हमारे यूट्यूब चैनल में। हम लेके आए आपके लिए ये सिरप। जैसा कि दोस्तों सिरप दो तरह की आती है। एक सूखी खांसी जिसमें खखार या बलगम या कफ बुन ना होता, और दूसरी खांसी होती है जिसमें खखार, कफ और बलगम। इसको तीन शब्द से बोलते हैं अलग अलग। कोई तो कफ बोलता है, कोई बलगम बोलता है, कोई खकार बोलता है गाँव की लैंग्वेज। तो ये हैं बलगम के लिए। जैसा कि दोस्तों ये खास बलगम यानी कफ और खकार के लिए बनाया गया। अपने फेफड़ों में काफ़ी बलगम जम जाना, उसकी वजह से बहुत खांसी आना, गले में दर्द रहना, इन सभी में ये बहुत अच्छा काम करते हैं। हम बताएंगे आपको इसके क्या साइड इफ़ेक्ट है, क्या कैसे लेनी है इसको, बच्चों को कैसे देनी है, बड़ों को कैसे देनी है। इसकी कंपनी का नेम है, ये देखो दोस्तों, एलिस। बहुत अच्छी सिरप है। इसमें 5 साल्ट मिल के बने हैं। जैसे कि दोस्तों दवा लेने वाले पेशेंट को खांसी आना और सांस फूलना, बहुत ज़्यादा सांस फूलना, थोड़ी सी खांसी चलने के बाद में बहुत ज़बरदस्त घायल हो जाना, ज़बरदस्त वाली खांसी चलना, ताकि क्योंकि लीवर में कफ जम गया है, अंदर खांसी पहुंच चुकी है अंदर। इस सिरप का यूज़ किया जाता है। अगर दोस्तों इस सिरप के बारे में आप पूरी जानकारी हासिल करना चाहते हैं, इस वीडियो को पूरा देखें। चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना बिताते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि दोस्तों ये प्लास्टिक की बोतल दिख रही है आपको, म्यूकोफ्लेक्स एलएस सिरप है। इसमें लिवोसिट्रोमोल, सल्फेट, एम्ब्रोक्स HCl, ग्लाइफेंसिन, ऐसे 3-4 साल्ट है इसमें। इन 5 साल्टों को डालकर ये म्यूकोफ्लेक्सिन एलएस सिरप बनाई गई है। और दोस्तों ये 100 ml के पैक में आता है। इसकी बात करें प्राइस की, इसकी प्राइस है 120। ये आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर पे आसानी से अवेलेबल हो जाएगी। इसकी आप नज़दीकी मेडिकल किसी भी या बड़ी शॉप, जैसे कि आजकल सभी जगह अपोलो फार्मेसी हर चीज़ का डिमांड कंप्लीट करता है। कहीं भी आप जाके आपकी नीड के अनुसार कुछ भी ले सकते हो। आपके नज़दीक मेडिकल हर ऑल ओवर जयपुर, राजस्थान, इंडिया सब ये सिर्फ आपको अवेलेबल होगी। और ये इसकी प्राइस समय के अनुसार बदलती रहती है। और इसे छोटे बच्चों के हिसाब से लेनी है तो जैसे कि 5 साल से नीचे हैं तो उसको 2.5 ml, और 5 से 10 साल के बीच में तो 5 ml, और बड़े हैं उनको 10 ml दिन में 3 बार यूज़ करनी है दोस्तों, खाना खाने के बाद। और इसकी पैकिंग ये आती है, ऊपर SB लोगो आता है, और ये कंपनी का नाम है दोस्तों। ये SB लोगो इसका इस वजह से ऊपर होता है। और ये सिर्फ आप अच्छी तरह देख सकते हो। इसको दिन में 3 बार लेने के 3-4 दिन में अपनी खांसी दूर हो जाती है। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें।